लोग। सो आज मैं दोबारा से लेकर आ चुका हूँ कुछ न्यू फ्री फायर्स के इवेंट्स और अपडेट्स के वीडियोस। सो आज के वीडियो में मैं दिखाने वाला हूँ M1014 का न्यू इवोल्यूशन गन, कुछ न्यू इवेंट्स, कुछ न्यू इलाइट पास का जो मिस्ट्री शॉप आने वाला है वो दिखाने वाला हूँ। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। और थैंक यू 100+ सब्सक्राइबर कराने के लिए। प्लीज़ यार, हमें जल्दी से जल्दी 1K तक जाना है। प्लीज़ यार सब्सक्राइब करो और फ्री फायर खेलने वाले दोस्तों के साथ शेयर करो। सो चलिए शुरू करते हैं। सो सबसे पहले मैं आपको जंबो की स्किन दिखा देता हूँ, यानी कि मॉन्स्टर शॉप की स्किन दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो पहली वाली स्क्रीन है जो हमें इलाइट पास में मिलने वाली है। सॉरी गाइस, थोड़ा बोलने में मिस्टेक हो रही है क्योंकि काफ़ी दिनों से वीडियोस नहीं बनाए। सो पहली जो स्किन थी वो आपको मिलने वाली है इलाइट पास में। और अब मैं आपकी स्क्रीन पे ऊपर दूसरी स्किन ला रहा हूँ। यह स्किन आपको मिलने वाली है FFWS की सीरीज़ पर फ्री में जैसे ही मिलेगी ऐसे ही मैं आपको अपडेट कर दूंगा। सो चलिए हमारे अपडेट की ओर बढ़ते। सो यहाँ पर आप देख सकते हो मिस्ट्री शॉप के जो 2 बंडल्स आने वाले हैं, ये कंफर्म होते ही मैं आपको कंफर्म कर दूंगा कि भाई ये आने वाला है। और इलाइट पास भी दिया जा रहा है बार के कुछ सर्वर्स में। यहाँ पर आप देख सकते हो ये 2 बंडल्स आएंगे या फिर नहीं आएंगे वो तो मुझे नहीं पता, पर इस महीने का इलाइट पास चाहे तो आने ही वाला है, ऐसा 90% कंफर्म है। सो हमारे तीसरे अपडेट की ओर बढ़ते हैं। हमारा तीसरा अपडेट है न्यू M1814 की स्किन। यहाँ पर आप देख सकते हो नीले कलर की स्किन है। सॉरी यार, ग्रीन कलर की जो ये स्किन है। बहुत जन कह रहे थे ये कि इवोल्यूशन गन में आने वाले, पर नहीं यार, ये एक इवेंट के थीम पर बेस्ड है। और ये इवेंट के थीम पर बेस्ड है फेथ इवेंट के थीम पर बेस्ड है। और चलिए गाइज मैं आपको चौथा एक लास्ट बता देता हूँ। सो गाइज हमारे को वेपन रोल में मिलने वाली है MP5 की स्किन। यहाँ पर आप देख सकते हो जो कि हमारा जो डायमंड रॉयल चल रहा है उसके ही थीम पे बेस्ड है। इसमें जो आपको इसके एट्रीब्यूट्स देख सकते हो, डबल रेट ऑफ फायर और सिंगल एक्यूरेसी प्लस है, और माइनस मुझे नहीं पता माइनस क्या है। सो अब हमारा लास्ट इवेंट की ओर बढ़ते, लास्ट अपडेट की ओर बढ़ते गाइस। यार हमारा M1014 का इवोल्यूशन गन यहाँ पर देख सकते हो। इसका जो फर्स्ट लुक है वो मेरे पास आया है। जैसे ही वीडियो आएगा वैसे ही मैं आपको अपडेट कर दूंगा। सो बस आज के लिए इतना ही था। वीडियो लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना, और मिलते हैं अगली वीडियो में। टिल देन टेक केयर, बाय बाय।